शरीर ढीला रखो। सांस लेके छोड़िए। बस इसमें दर्द हुआ था? ये उड़ा पे। अच्छा चलो इसे सही कर दो। गीला रखना शरीर को बस। कोई नहीं ऐसे। हाँ भैया ये दर्द आ रहा है इसमें पीछे है ना? चलिए सांस लेके छोड़िए। देखिए लेके छोड़िए। बस शरीर ढीला रखिए। शरीर ढीला रखो। बस बस खड़े हो। बस शरीर में हल्कापन सा लगा है ना? दर्द में इसमें लगाओ। ये भी सब खुला खुला सा लगा होगा। आपको हमने कोई इंजेक्शन वगैरह दवाई तो नहीं दी ना? कोई इंजेक्शन लगाया? आप ऐसी चीज आपकी जो है आवाज आई नहीं जो हड्डी हट रही थी इसे सेट करिए तो इसमें ठीक हो जाओगे बिल्कुल। आप झुक के देखो कि पहले पैर में कुछ अंदर नजर आ रहा है। हाँ दर्द को मतलब है।